नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एमएफ फार्मिंग यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए फिर एक वीडियो लाए हैं महिंद्रा 605 DI MS की। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, MS यहाँ पर इसलिए यूज़ किया जा रहा है क्योंकि ये 50 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है। नया लॉन्च किया गया कंपनी के द्वारा। इसमें सारे फीचर्स से लोडेड है ये ट्रैक्टर दोस्तों। और यहाँ पर आपको खुला बिल्कुल स्पेस मिलने वाला है इस ट्रैक्टर के अंदर। लुक वाइज बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है दोस्तों। 50 हॉर्स पावर के अंदर 4x4 ट्रैक्टर बहुत ही जानदार ट्रैक्टर है। हैंड पर ही आपको इस ट्रैक्टर में शटल शिफ्टिंग मिलेगी। सिंक्रोमैस गियर बॉक्स इस ट्रैक्टर का मिलेगा। ड्यूअल क्लच मिलेगी दोस्तों। और यहाँ पर ये छोटे छोटे सिस्टम आप देख रहे हैं दोस्तों, ये इसके अंदर जो डिजीसेंस वाली टेक्नोलॉजी आउटर फिट की गई है। और 4 सिलेंडर इंजन के साथ दोस्तों 50 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर बहुत ही दमदार ट्रैक्टर है। फ्रंट से आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही शानदार लुक है। बॉडी के अंदर लाइटें फिट की गई हैं यहाँ पर, जो कि सभी अर्जुन सीरीज में महिंद्रा के सभी ट्रैक्टर्स में आती हैं। और यहाँ पर लुक को चेंज करने के लिए बॉडी के ऊपर नीली पट्टियाँ लगाई गई हैं। फ्रंट से यहाँ पर सिल्वर कलर की जो फाइबर की जालियाँ लगाई गई है दोस्तों, बहुत ही शानदार लुक देती हैं ट्रैक्टर को। महिंद्रा कंपनी का लोगो। तो दोस्तों, आपको मैं प्राइस रेंज का आइडिया दे देता हूँ। 8.5 लाख रुपए की प्राइस रेंज के अंदर ये ट्रैक्टर आपको मिलेगा दोस्तों। इस ट्रैक्टर में आप 16 के टायर भी ले सकते हैं दोस्तों, 14 के टायर भी ले सकते हैं। और साइडों से इस ट्रैक्टर में मडगार्ड बहुत ही शानदार यूज़ किए गए हैं, बहुत ही हैवी क्वालिटी के, बहुत ही अच्छी लुक देते हैं ट्रैक्टर को। और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हैवी सिस्टम यूज़ किया गया है सारा का सारा। सेंसिंग आपको यहाँ पर मिलेगी। ड्यूअल डिस्ट्रीब्यूटर मिलेगा दोस्तों। रिवर्स पीटीओ मिलेगा और इकोनॉमिक पीटीओ आपको इस ट्रैक्टर के अंदर देखने को मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर दोस्तों इस प्राइस रेंज के अंदर 4x4 में, बहुत ही जानदार और शानदार ट्रैक्टर। तो मैं आपको एक बार ओवर लुक का इसका जायजा दे रहा हूँ दोस्तों। दूर से कैसा दिखाई देता है ट्रैक्टर, बहुत ही शानदार दिखाई देता है। तो ऊपर चढ़ने के लिए दोस्तों यहाँ पर प्रॉपर सीढ़ियाँ दी गई हैं। तो जैसे हम ऊपर चढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर खुला स्पेस हमारे सामने दिखता है, जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव है। बिल्कुल लग्जरी फीलिंग आती है ट्रैक्टर के ऊपर बैठने के बाद। ऐसा नहीं लगता कि जैसे हम किसी गाड़ी के अंदर बैठे हों। तो बहुत ही आरामदायक यहाँ पर प्लेटफॉर्म यूज़ किया गया है। साइडों में बैठने के लिए आपको जगह मिल जाती है दोस्तों। स्टीयरिंग एडजस्टेबल है इसका। और मीटर के ऊपर बहुत ही शानदार फीलिंग। सिंक्रोमैस गियर बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ABC गियर और 15 फॉरवर्ड और 3 रिवर्स गियर के साथ दोस्तों ये ट्रैक्टर। मल्टी डिस्क इसके अंदर ऑयल ब्रेक्स यूज़ किए गए हैं। डिफरेंशियल आपको इस ट्रैक्टर के अंदर मिल जाएगा दोस्तों। 4 व्हील ड्राइव और 2 व्हील ड्राइव चेंज करने के लिए भी आपको इस ट्रैक्टर के अंदर ऑप्शन देखने को मिलेगा। हैंड पर ही आपको जो शटल शिफ्टिंग मिल जाती है, वह कार की तरह हैंड के ऊपर ही आपको जो लाइटों के कंट्रोल वगैरह मिल जाते हैं दोस्तों। बहुत ही शानदार ऊपर बैठने के बाद फीलिंग आती है इस ट्रैक्टर के ऊपर। और महिंद्रा के ट्रैक्टर दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में बहुत ज़्यादा बिकते हैं। तो कारण यही है कि क्वालिटी भी बहुत अच्छी दे रही है महिंद्रा। और अभी अभी जो नए ट्रैक्टर्स अपने लॉन्च कर रही है महिंद्रा के, तो ये बहुत ही शानदार ट्रैक्टर हैं और बहुत दमदार ट्रैक्टर भी हैं दोस्तों, क्योंकि आगे नई नई टेक्नोलॉजी भी महिंद्रा द्वारा यूज़ की जा रही है। बिल्कुल कॉम्पैक्ट सा साइज है दोस्तों, कहीं पर भी आपको इस ट्रैक्टर में कोई कमी नहीं देखने को मिलेगी। यहाँ पर फ्रंट में आपको सिंगल पीस बोनट देखने को मिलेगा इस ट्रैक्टर के अंदर।
सिंगल प्रेस से ट्रैक्टर का बोनट खुल जाता है दोस्तों। यहाँ पर फ्रंट में हमें जो ड्राई एयर क्लीनर देखने को मिलता है दोस्तों, और 4 सिलेंडर इंजन है दोस्तों इस ट्रैक्टर का, हाई टॉर्क इंजन है। और इंजन की तरफ अगर हम देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर इंजन आपको बिल्कुल खुला दिखाई देगा, कोई ज़्यादा बिजी सिस्टम नहीं है, जिससे इंजन अधिक ठंडा रहता है, ज़्यादा नहीं गर्माता। बोस कंपनी का आपको 4 सिलेंडर इनलाइन पंप मिलेगा दोस्तों, और इसके अंदर EGR सिस्टम भी यूज़ किया गया दोस्तों। यहाँ पर आपको इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों नीचे की तरफ ड्यूल एक्टिंग स्टीयरिंग का पंप देखने को मिलेगा, जो कि दोनों तरफ से निकलता है, सिंगल साइड से नहीं होता दोस्तों। ये देखिए ड्यूल एक्टिंग स्टीयरिंग का पंप है इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों। और साइड में साइलेंसर भी बिल्कुल लाइट वेट दिया गया है, अच्छी साउंड ये क्रिएट करता है दोस्तों। तो नीचे से अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए दोस्तों, तो बहुत ही शानदार ग्राउंड क्लियरेंस है। पीछे से आगे की तरफ जो 4x4 की शाफ्ट आ रही है, उसके बावजूद भी नीचे बहुत ही अच्छा स्पेस बच जाता है, कोई धरती से टच करने की कोई समस्या नहीं रहेगी आपको इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों। और प्लेटफॉर्म के अंदर आपको कंट्रोल दिखाते हैं कुछ यहाँ पर, जैसा कि मैं आपको 4x4 4 व्हील ड्राइव का कंट्रोल दिखाता हूँ दोस्तों। ये यहाँ पर 4 व्हील ड्राइव को कंट्रोल करने के लिए और 2 व्हील ड्राइव के लिए ये यहाँ पर डिफरेंशियल लॉक के लिए दिया गया दोस्तों, पैर से दबा सकते हैं। तो दोस्तों यही थी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।